आद्या बाहर घूमने के लिए निकली है। बाहर घूमने आई है आद्या। आदू बेटा स्टैंड अप हो जाओ, स्टैंड अप। नहीं उठाना उसको, गंदा है। उसको नहीं उठाना, गंदा है, मिट्टी है। ये मिट्टी खा लेती है नीचे से उठा के। कहाँ जा रहे हैं घूमने घूमने? कहाँ घूमने घूमने जा रहे हैं? ये मेरा बरामदा है। यहाँ से सीढ़ी है जाने वाला नीचे। देखो वो अंदर गई, भाग गई। आद्या, हम लोग बाहर बैठने के लिए आए थे।